अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त भाई खैर वाफियत से होंगे। आज 23 जून 2026 बरोज़ मंगल का दिन है मेरे भाई। इंशाअल्लाह एक एक व्यापारी से मिलवाऊँगा, उनसे रेट जानेंगे। ओरिजिनल रेट होंगे मेरे भाई, ओरिजिनल व्यापारी होंगे। फेक रेट नहीं लगाना, दो नंबरी आपके साथ नहीं करनी। स्कैम बहुत हो रहे हैं मेरे भाई, दो नंबरी बहुत हो रही है। मुंदरे किसी और के होते हैं और वीडियो लगाने वाले बंदे क्या करते हैं, अपने बंदे दिहाड़ीदार मज़दूर लेके आते हैं, उनको आगे बिठा देते हैं और मुंदरे वाले असल माले को साइड पे कर देते हैं। तो रेट खुद बता देते हैं, कम से कम रेट बताते हैं आपके साथ स्कैम करने के लिए, आपके पैसे खाने के लिए, आपके साथ दो नंबरी करने के लिए। और जो चीज़ आपको वो दिखाते हैं जब आप पैसे भेज देते हो, वो चीज़ ही आपको नहीं मिलती। इसके साथ आपने जितने भी मुंदरे लेने हैं, बकरे लेने हैं या बकरियां लेनी है मेरे भाई, आपने क्या करना है, आप जिस शहर से भी हमारी वीडियो वॉच कर रहे हैं, जिस मुल्क से भी देख रहे हैं, अगर आप बैरून कंट्री में बैठे हुए हैं ना, आप अपना कोई बंदा भेज दें। अगर आप पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, मसरूफ़ हैं, कोई बंदा भेज के लाइव आके वो बंदा देखे। नुक्स वाले जानवरों की हमारी ज़िम्मेवारी होगी, आपको अच्छी से अच्छी ख़रीदारी मुनासिब प्राइस में ख़रीदारी करा के देंगे मेरे भाई, ठीक है ना। आप आए इंशाल्लाह, हमसे रब्ता करें, हमसे मिलें, इंशाल्लाह आपको बहुत ही मज़ा आएगा। बाकी अब मैं चलता हूँ व्यापारियों के पास, व्यापारियों से जानते हैं रेट वगैरह। आपको मुंदरे भी चेक करवाते हैं, देसी मुंदरे भी चेक करवाने हैं, असली मुंदरे भी आपको चेक करवाने हैं, ठीक है ना। बाकी आज मैं व्यापारियों के नंबर भी लगाऊंगा। नंबर लगाने का मकसद ये है कि आप लोग कमेंट करते हो कि मलिक साहब आप व्यापारियों के नंबर लगाएं, हम उनसे डायरेक्ट डील करना चाहते हैं। हम आज की वीडियो में नंबर लगाएंगे। अगर आपके साथ स्कैम हो जाता है, फ्रॉड हो जाता है, आप किसी व्यापारी को पैसे भेज देते हो और आपको वो मुंदरा नहीं भेजता, तो उस नुकसान के ज़िम्मेवार आप खुद होंगे। इसमें हमारा कोई मेरे भाई लेन देन वाला हिसाब नहीं होगा। आप अपनी मर्ज़ी से उन व्यापारियों से ख़रीदारी करें। नंबर मैं लगा रहा हूँ, ठीक है ना। आगे लेन देन की ज़िम्मेवारी आपकी अपनी होगी। बाकी जिस तरह के मुंदरे चाहिए, बकरे चाहिए, बकरियाँ चाहिए, फार्मिंग के लिए बकरे चाहिए या बकरियाँ चाहिए मेरे भाई, बड़े जानवर चाहिए, बछड़े वगैरह, गाय वगैरह मेरे भाई, आपको इंशाअल्लाह मलिक वकास गोट फार्म पे हर नस्ल, हर कैटेगरी का जानवर मुनासिब प्राइस में 24 घंटे हमारे पास जानवर मौजूद होते हैं। एक एक व्यापारी से मिलवाऊंगा और उनसे रेट जानेंगे। आज की मंडी सस्ती है या महंगी है, मंडी की क्या रूटीन चल रही है, वो भी आपको बताएंगे। 3 बच्चे आप देख लें, जिसमें ये लाखा बचा रहा है मेरे भाई, और ये भी लाखा बचा है, और ये माशाल्लाह से ब्राह्मण नस्ल का असली गुलाबी नस्ल में जो आता है ना क्रॉस में, वो बचा है, और डी फेस बचा है। और ये तीनों बच्चों की तकरीबन उम्र क्या है ये भाई से जानते हैं, और रेट इनका क्या मांग रहे हो, फाइनल कितने में छोड़ेगा। भजन क्या रेट मांग रहे हो? 6 आपके हैं? अच्छा जी, 4 बच्चे ये खड़े हुए हैं, और इसका फेस भी आप दिखा दें। ये भी लाखा बचा है, और ये 2 बच्चे भी माशाल्लाह से ये भाई के हैं। मजीद भाई क्या रेट मांग रहे हो आज? मुजाहिद भाई आपने हमें एक बात की। अच्छा, ये मुंदरे आपको दिखाते हैं और व्यापारी से जानते हैं रेट वगैरह। भजन क्या रेट मांग रहे हैं? भाई अल्हम्दुलिल्लाह 6 दाने लेके आए मंडी के अंदर जो फिलहाल है। सही बात है। वैसे 16 दाने लेके आए, 10 दाने सेल किए, 6 बचे हुए हैं। बकास भाई आपने एक हमें पैगाम दिया है कि कमेंट में लोग बोलते हैं कि मजीद भाई जानवर सस्ते नहीं देते। सही बात है। हमें चाचा मजीद मंडी के अंदर दुनिया जानती है, अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से लोग जानते हैं। मैं जानवर आज दिखाऊंगा आपको एक एक करके, ताकि देखने वाले शौकीनों को समझ में आए चाचा मजीद जानवर कैसे लाता है मंडी के। ये आप चेक कर ले, माशाल्लाह से डिमांड भी होती है, ठीक है। जब आप क्वालिटी वाइज चीज़ लेंगे उसकी डिमांड होगी। इंशाल्लाह इनसे बड़े जानवर भी दिखाऊंगा जो देसी में होंगे, रेट आधी कम होगा। मिसाल के तौर पे ये बच्चा है 10 रुपए का, तो वो 5 रुपए का होगा, इससे बड़ा होगा। ये 6 दाने एक सही है। दिखाता हूँ, ये आप चीज चेक करें पहले। सही है माशाल्लाह, सही है। ये बच्चा खड़ा है, ठीक हो गया। और सुल्तान ब्रीड के अंदर अगर ये जानवर हो तो कमेंट में माशाल्लाह जरूर लिखना है, और वकास भाई को जितना हो सके लाइक करें, क्योंकि ये आपकी खिदमत में वीडियो लाता है, अच्छे अच्छे जानवर दिखाता है। सही हो गया। तीसरे नंबर वाला जानवर दिखाता हूँ आपको।
ये चेक करें। नस्ल कौन सा वाइज जानवर इसमें बुरा लगे आप कमेंट में बता सकते हैं, फलां नंबर वाला जानवर आपने अच्छा माशाल्लाह नस्ल वाइज मजीद भाई आपको चेक करवा रहे हैं मुंदरे। और ये अभी आप देख लें तो इंशाल्लाह डिमांड करता हूँ, ऐसे नहीं करता। नस्ली बच्चे और सुल्तान ब्रीड के बच्चे हैं माशाल्लाह मजीद भाई के पास। इंशाल्लाह प्योर सुल्तान ब्रीड के अंदर जानवर दिखाऊंगा। एक दाना होगा 10 होगा, जितना भी होगा इंशाल्लाह सही बात प्योर। है। ये देखें, ठीक हो गया मजीद भाई। आप हाइट चेक करें और ये देखें, ये ब्लैक में बच्चा आ रहा है माशाल्लाह से। माशाल्लाह ये देखें, ये बच्चा भी आप चेक करें, बिल्कुल नस्ली बच्चे माशाल्लाह से एक से बढ़कर एक क्वालिटी में। चीज़ लेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों का शौक पूरा होगा, ठीक है ना। मजा आता है इंसान को, यकीन करें, अल्लाह देख रहे हैं, मजा आता है। जब आप जानवर को इतनी मेहनत करके वो वजन बनाएगा तो मजा आएगा। सही बात है। आम जानवर लेंगे तो वो वजन नहीं बनाएगा, तो आपकी मेहनत हो जाएगी, आपका शौक से भी जल्दी। अच्छा जय मजीद, इनका रेट क्या मांग रहे हो? मेरे भाई मंडी के अंदर हम ऐसे जानवरों की डिमांड करते हैं 65 हज़ार। आज इसकी बिल्कुल डिमांड नहीं है। क्या डिमांड दे रहे हैं? तकरीबन 28 से 3 माह के बच्चे हैं। सही बात है। जो भाई हमारा देख रहा है उसके लिए ये ऑफर है, इंशाल्लाह उसको फुल फाइनल 40 हज़ार में जो 6 दाने 6 बच्चे 6 बच्चे इंशाल्लाह। माशाल्लाह। अगर इस तरह की हमारी गारंटी है, पूरे डीजी खान के अंदर कोई बंदा 40 हज़ार में देगा तो हम खरीद में जाना। अपना नंबर बता दें आप। हमारा रब्ता नंबर है 0312 63 526। आप कार्गो वगैरह भी कर दोगे अगर कोई दोस्त भी लेना चाहे? पाकिस्तान से कोई बंदा भी लेना चाहेगा तो इंशाल्लाह उसको कार्गो देगा। अगर कोई दोस्त भी 6 बच्चे ना लेना चाहे, एक बच्चा लेना चाहे? एक बच्चा जो बंदा लेगा ना उसको पसंद है, 1 नंबर 2 नंबर मैंने जैसे कि बताया है ना, उसके लिए फिर एक दाना 45 हज़ार। एक 45 हज़ार का 6 के 6 40 हज़ार रुपए के। 6 जानवर लेना चाहेगा ना उसके लिए ऑफर है 40 हज़ार। ठीक हो गया। ठीक है ना। ये आगे थी चल के आज ऑफर दिखाता और ये थे मुंदरे मजीद साहब के, ठीक है ना। ये आपने देखे, जानवर खड़े हैं। ये नंबर मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, ये ठीक देख है? लें इस तरह माशाल्लाह। के जानवर जो ना उन लोगों के लिए 35 हज़ार 35 हज़ार रुपए। भाई आपने डिमांड दिया था। सही बात है। ये देख रहे कुर्बानी लगने वाला जानवर है। सही है ठीक है माशाल्लाह। ना। चीज में फर्क होता है, क्वालिटी में फर्क होता है। अभी ये बच्चा ये 35 हज़ार में देंगे, उससे कम नहीं है। ये भी फाइनल रेट बता रहा हूँ, लोगों का टाइम जाए नहीं कर रहा। अब भी लोग अगर मेरी शिकायत करते हैं तो उनकी मर्जी है। ठीक हो गया। अगर कोई दोस्त भाई मजीद भाई से मुंदरे मंगवाना चाहता है, नंबर मजीद भाई का मैंने बता दिया है, ठीक है ना। व्हाट्सएप पे भी आप रब्ता कर सकते हैं और कॉल पे भी आप खुद रब्ता कर सकते हैं। बाकी ये देख लें माशाल्लाह से खूबसूरत और नस्ली बच्चे आज मजीद साहब ने आपको दिखा दिए। ये भी आप देख लें। इंशाल्लाह आज आपको और व्यापारियों से भी मिलवाते हैं और उनके मुंदरे वगैरह भी आपको चेक करवाते हैं। और एक मुंदरा ये सामने आ गया, ठीक है ना। ये आप देख लें, ये कितने महीने का मुंदरा है और इसका मालिक क्या रेट मांग रहा है और कितने में फ़ाइनल देगा। भाई क्या रेट मांग रहे हो फ़ाइनल? 60 हज़ार रुपये का। 60 हज़ार रुपये का मेरे भाई मालिक इसकी डिमांड कर रहे हैं। ये आप देख लें। इसके साथ ये बच्चे भी खड़े हुए हैं, ये भी आप देख लें। एक लाखा बच्चा माशाल्लाह से और एक जो है ना गुलाबी बच्चा मेरे भाई। भाईजान आप क्या रेट मांग रहे हो जोड़ी का? जोड़ी 10 मांग। फाइनल कितने में दोगे? फाइनल 90 हज़ार रुपये की मेरे भाई ये आपको जोड़ी मिलेगी। ये आप देख लें, ठीक है ना। अगर आप इस मंडी में विज़िट करना चाहते हैं या ख़रीदारी करना चाहते हैं, ये मंडी मंगल वाले दिन सुबह से लेकर दोपहर के 3-4 बजे तक मंडी लगी रहती है। आपको इसमें छोटे बड़े मुंदरे, छोटे बड़े जानवर इंशाल्लाह मुनासिब रेट में मिलेंगे। इंशाल्लाह आज आपको मुकम्मल विज़िट कराना है इस मंडी का और एक एक व्यापारी से मिलवाना है और रेट भी आपको चेक करवाने हैं। भाईजान ये 4 बच्चे आपके हैं? 5 बच्चे हैं। 5 के मेरे भाई रेट बता दें, रेट क्या है, फिर बच्चे चेक करवाते हैं। फाइनल कितने में दोगे मेरे भाई? 30 हज़ार रुपये के हिसाब से मेरे भाई 5 बच्चे आपको मिलेंगे। 0 साइज़ वाले, 1 से 1 महीने वाले, 25 दिन वाले मेरे भाई, 28 दिन वाले, 27 दिन वाले बच्चे हैं। ये भी आप देख लें, ठीक है ना। और ये नस्ली बच्चे माशाल्लाह से, और ये भी लाखा बच्चा खड़ा हुआ है और ये भी लाखा बच्चा। 5 बच्चे इस भाई के पास हैं। भाई ने आपको रेट बता दिया है और एक मुंदरा इस भाई के पास भी खड़ा हुआ है। ये आप देख लें। भाईजान क्या रेट मांग रहे हो? फाइनल 45 हज़ार रुपये का ये मेरे भाई बच्चा आपको मिलेगा। ये आप देख लें। और ये भी आप बच्चा चेक कर लें, ठीक है ना। ये भी गुलाबी बच्चा है, तकरीबन 1.5 महीना इसकी एज है। और भाई से रेट जानते हैं, रेट क्या मांग रहे हो, फाइनल कितने में छोड़ेगा? भाई क्या रेट मांग रहे हो फाइनल?
फाइनल 35,000 रुपये का ये मेरे भाई आपको बच्चा मिलेगा। अच्छा चाचा फरीद, आज कितने बच्चे आप लेके आए हो? 18-20। ये जो सामने खड़े हैं सारे आपके हैं? अच्छा, पूरी लाड आपसे कोई दोस्त भी लेना चाहे तो क्या रेट लगाएंगे? अच्छा सही। अच्छा, कोई आपका मोबाइल नंबर है? बताएं मोबाइल नंबर। अच्छा, जो बच्चे मैं अभी आपको चेक करवाने वाला हूँ, अगर उनमें से कोई बच्चा किसी दोस्त को पसंद आ जाए तो कार्गो वगैरह आप करा देंगे? तो पैसों का क्या लेन देन होगा? अगर कोई दोस्त भाई लेना चाहे, आप पहले पैसे मंगवाएंगे या एडवांस मंगवा के भेजेंगे, कैसे करेंगे? टोकन लगवा देंगे। चले मैं आपके बच्चे चेक करवाता हूँ। अगर कोई बच्चा इस लाट में से किसी दोस्त को पसंद आता है ना, तो फरीद भाई ने आपको नंबर बता दिया है, आपने इनसे रब्ता करना है और कार्गो वगैरह फरीद भाई भेज देंगे। बाकी आपने जिस तरह की भी लेन देन करनी है ना, वो आप अपनी मर्ज़ी से करनी है। अगर आपका उस लेन देन में कोई नुकसान हो जाता है या चीज़ आपको नहीं मिलती, तो उस लेन देन के आप खुद ज़िम्मेवार होंगे। उसमें मलिक वकास गोट फार्म की कोई ज़िम्मेवारी मेरे भाई नहीं होगी। ये बच्चे भी आप चेक कर लें, ठीक है ना? ये बच्चे भी खड़े हुए हैं। एक एक बच्चा मैं आपको चेक करवा देता हूँ। किसी तरह का बच्चा लेना है, किसी तरह का किसी व्यापारी के साथ आपने लेन देन करना है, मैं नंबर लगा रहा हूँ, वो आप खुद ज़िम्मेवार होंगे अपने नुकसान के। उसमें हमें कॉल नहीं करनी, उस चीज़ के हम ज़िम्मेवार मेरे भाई नहीं होंगे। बाकी अक्सर दोस्त कमेंट करते हैं कि व्यापारियों के आप नंबर लगाएं, हम खुद जो है ना उनसे रब्ता करते हैं। तो आज नंबर लगा रहा हूँ, आप लेन देन करें, ख़रीदारी करें अपनी मर्ज़ी से, अपने हिसाब से, ठीक है ना? अगर आपका कोई नुकसान हो गया तो उसमें हमारी किसी तरह की ज़िम्मेवारी नहीं होगी। हमारा काम है मंडी के रेट चेक करवाना, आपको विज़िट कराना और इस मंडी के जानवर चेक करवाना, ठीक है ना? लेन देन आपने खुद करना है और ख़ुद ही आगे पैसों का लेन देन, जानवरों का लेन देन आपकी अपनी ज़िम्मेवारी होगी। और ये बच्चा भी आप चेक कर लें, गुलाबी बच्चा आ रहा है माशाल्लाह से, बिल्कुल डी फेस बच्चा है माशाल्लाह, खूबसूरत भी है। दोनों तरफ से मैं आपको इसकी क्वालिटी चेक करवा देता हूँ। ये भी आप देख लें, ठीक है ना? इसकी क्वालिटी। चाचा क्या रेट मांग रहे हो? 85,000। फाइनल कितने में दोगे? 75,000 का। 75,000 रुपये का मेरे भाई सुल्तान नस्ल का बच्चा आपको मिलेगा। ये आप चेक कर लें, ओरिजिनल गुलाबी और सुल्तान की नस्ल माशाल्लाह से 75,000 रुपये का। लेकिन मज़ीद कमी पेशी हो जाएगी जब आप लाइव आके देखेंगे। अच्छा जी, ये गुलाबी बच्चा भी आप देख लें, ठीक है ना? नस्ल वाइज बच्चे आपको चेक करवाने हैं, ठीक है ना? जैसे ये बच्चे चेक करवा रहा हूँ ना, इस नस्ल के फिर आपको बड़े मुंदरे जो तैयारशुदा है ना, वो चेक करवाऊँगा। वो फिर सस्ते हैं या महंगे, या ये महंगे हैं वो सस्ते हैं, किस तरह वो आपने ज़रूर बताना है। भाई क्या रेट मांग रहे हो? फाइनल कितने में दोगे? 36,000 रुपया मालिक इसकी डिमांड कर रहे हैं। ये बच्चा आप देख लें, तकरीबन 1 महीने का ये बच्चा है। अभी ये कितनी एज के मुंदरे हैं और इनका मालिक इन मुंदरों का क्या रेट मांग रहा है, इस भाई से जानते हैं, फिर आप दोस्तों तक शेयर करते हैं। सबसे पहले आप ये मुंदरे देखें, इनकी एज की बात करें तो तकरीबन 3-3, साढ़े 3-3 महीने वाले मुंदरे हैं। 3 मुंदरे इस भाई के पास ये खड़े हुए हैं और 2 ये खड़े हुए हैं। ये आप सामने देख लें, बड़े मुंदरे, ये तकरीबन 4, साढ़े 4 महीने वाले बच्चे हैं। इन पांचों का रेट एक साथ भी जानते हैं और इस भाई से ये भी जानते हैं, कोई दोस्त भी अकेला मुंदरा लेना चाहे तो उसकी क्या डिमांड है। वीडियो आपने मुकम्मल वॉच करनी है। वीडियो पसंद है तो लाइक करना है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को फॉलो करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों अहबाब के साथ शेयर कर दें। भाई क्या रेट मांग रहे हो इन पांचों का? फाइनल बता दो एक ही बात, पांचों का। ये ज़्यादा रेट क्यों मांग रहे हो, क्या वजह? कितना कम करेंगे आप? 50 हज़ार रुपया मालिक इनकी डिमांड कर रहे हैं 5 मुंदरों की। ये भी आप चेक कर लें, मज़ीद भी कमी पेशी करा देंगे जब आप मौके पे आके लाइव देखेंगे और ख़रीदारी करेंगे। इसी तरह एक एक मुंदरा और एक एक मालिक से आज आपको मिलवाते हैं और मंडी की सूरत हाल जानते हैं कि आज मंडी कितना तेज़ है और कितना सस्ती है। सबसे पहले आपको वो 5 मुंदरे चेक कराए। जोड़ी ये आ रही है तकरीबन 1.5 महीने 2-2 महीने के ये बच्चे हैं। इस भाई से भी रेट जानते हैं, ये क्या मांग रहे हैं और फाइनल कितने में छोड़ेगा। भाई क्या रेट मांग रहे हो? फाइनल कितने में छोड़ोगे?
कमी पेशी करके बताएं मेरे भाई। 85,000 के 85,000 रुपये के भाई ये जोड़ी बता रहे हैं। ये आप देख लें। बाकी आपने कमेंट ज़रूर करना है, इस मंडी के हवाले से आपने बताना है कि ये मंडी सस्ती है या महंगी है। अगर आप ख़रीदारी करना चाहते हैं तो ये मंगल वाले दिन पोलकम्बर मंडी का आज आपको विज़िट करा रहे हैं। ये आप चेक कर लें। इसके साथ एक ये लाखा बच्चा खड़ा हुआ है और एक बच्चा ये भी खड़ा हुआ है। ये छोटा बच्चा है तकरीबन 1 महीने का और ये जो बच्चा खड़ा हुआ है ये 1.5 महीने का है। भाई दोनों आपके हैं? क्या रेट मंगता भाई? फाइनल 28,000 रुपये का मेरे भाई ये बच्चा आपको मिलेगा। ये आप चेक कर लें। और भाई आप क्या रेट मांग रहे हो? फाइनल 35,000 रुपये का ये बच्चा मिलेगा मेरे भाई। ये आप चेक कर लें। और ये 2 लाखे बच्चे माशाल्लाह से 1.5 महीने वाले बच्चे हैं। इन दोनों का भाई से रेट जानते हैं क्या मांग रहे हैं और फाइनल कितने में छोड़ेगा? भाई क्या रेट मांग रहे हो? फाइनल कितने के दोगे? फाइनल 55,000 रुपये की ये जोड़ी मिलेगी मेरे भाई। वेल लंबाई भी आप चेक करें और इनकी खूबसूरती भी आप खुद देख लें, ठीक है ना। बाकी आपने कमेंट करना है और बताना है कि ये सस्ते हैं या महंगे हैं, ज़रूर बताना है मेरे भाई। और एक बच्चा ये भी आप चेक कर लें। भाई क्या रेट मांग रहे हो आप? फाइनल कितने का दोगे? 35,000 रुपये का ये बच्चा मेरे भाई आपको मिलेगा। ये आप देख लें तकरीबन 2 महीने का ये बच्चा है, ठीक है ना। इसके साथ ये जोड़ी भी खड़ी हुई है। ये आप जोड़ी चेक कर लें। ये बच्चा है और एक ये गुलाबी बच्चा है। भाईजान दोनों का क्या रेट मांग रहे हो मौलवी साहब? क्या रेट मांग रहे हो? फाइनल कितने का दोगे? आप बताओ ना कितने के बेचोगे अगर कोई दोस्त भाई लेना चाहे तो? भाईजान अगर बेचने आए हो ना, कोई दोस्त भाई आपसे लेने के लिए आए तो कितने के बेच दोगे आप? 1,000 तो छोड़, यानी कि 55,000 रुपये के दे दोगे? 55,000 रुपये के ये भाई कह रहा है, ठीक है दे दूंगा, ठीक है ना। ये जोड़ी आपको मिलेगी मेरे भाई 27,000 रुपये का एक मुंद्रा। अच्छा जी ये बच्चा आप देख लें, ठीक है ना। इस चाचे के पास बच्चा खड़ा हुआ है। ये वेल लंबाई है और ये तकरीबन 3 महीने का बच्चा है। चाचा क्या रेट मांगता भाई? फाइनल कितना रेट है चाचा? कितने ना? ये आप देख लें, ठीक है ना। बाकी और भी आपको मुंद्रे चेक करवाते हैं इंशाल्लाह। आपने वीडियो मुकम्मल वॉच करनी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और बाप के साथ शेयर भी करना है। और ये 2 मुंद्रे इस बाबे जी के पास खड़े हुए हैं, बड़े मुंद्रे हैं। तकरीबन ये मुंद्रा 5 महीने का है और ये 4 महीने का है। बड़े मुंद्रे लेकिन खूबसूरत क्वालिटी वाले, ठीक है ना। क्वालिटी आप देखें बिल्कुल डी फेस बच्चे हैं, ठीक है ना। इनको थोड़ा सेटिंग करनी है अभी। चाचा क्या रेट मांग रहे हो? फाइनल कितने के दोगे? 60,000 के 60,000 के हिसाब से मेरे भाई ये जोड़ी बनेगी आपको। ये आप चेक कर लें। और ये बच्चा आप चेक कर लें मेरे भाई, गुलाबी डी फेस बच्चा आ रहा है माशाल्लाह। बच्चे की हाइट भी आप देखें और बच्चे की खूबसूरती भी आप चेक कर लें। भाई क्या रेट मांग रहे हो? एक फाइनल कितने का दोगे? कितना ज़्यादा क्यों रेट मांग रहे हो? इतना ओरिजिनल, इतना ज़्यादा पैसे अभी दे तो ये कितने का सेल होगा कुर्बानी पे? फाइनल कितने का दोगे? नहीं कमी पे शिकार के बताओ। 1,40,000 रुपया फाइनल मालिक इसकी डिमांड कर रहा है। ये आप देख लें बिल्कुल डी फेस बच्चा है। बाकी आपने कमेंट ज़रूर करना है कि मालिक इसका कितना ज़्यादा रेट मांग रहा है या सही मांग रहा है, वो आपने ज़रूर बताना है। मुंद्रा भी आप चेक कर लें और इसकी खूबसूरती भी आप देख लें। अच्छा जी ये गुलाबी बच्चा नस्ल वाइज बच्चे आपको चेक करवा रहे हैं, जो नस्ली बच्चे और खूबसूरत बच्चे हैं। ये बच्चा आप देखें, ठीक है ना। फिर इसका मालिक से रेट जानते हैं। भैया क्या रेट मांग रहे हो? फाइनल कितने में दोगे? 75,000 रुपये का ये बच्चा भी मेरे भाई आपको मिलेगा। इस तरह का एक नस्ल भी बच्चा आपको पहले चेक करवाया और एक अभी बच्चा चेक करवा रहे हैं मेरे भाई। ये आप देख लें। तो मेरा नंबर मौजूद है, आप उस नंबर पर रब्ता करें। इंशाल्लाह आपको हर नस्ल का मुंद्रा बकरा जानवर हर नस्ल का मिल जाएगा। अच्छा ये जो बड़े मुंद्रे मैंने आपको पहले दिखाया ना, ये आप देख लें। अभी भाई आ चुका है। भाईजान कितने मुंद्रे आपके पास? 13 दाने। क्या रेट मांग रहे हो मेरे भाई? फाइनल कितने में छोड़ोगे? 55,000 के हिसाब से। अच्छा मेरे भाई आज जो आपने मुंद्रे दिखाए हैं और लेके आए, अगर कोई दोस्त भाई आपसे ऑनलाइन ख़रीदारी करे तो आप करते हो? लाइव बेचते हो? इधर आए देखें, पसंद आता है रेट पसंद करें, मुंद्रे पसंद करें, बाद में। अच्छा कोई कार्गो मंगवाना चाहे तो नहीं भेजते आप?
कार्गो भाई नहीं बेचता, ठीक है ना। ये देख लें, बाकी मुंद्रे भाई के पास नस्ली खड़े हुए हैं, 13 दाने भाई के पास मौजूद है मेरे भाई, एक से बढ़कर एक, और नस्ली बचे। और भाई ने रेट दिया इनका 55-55 हज़ार रुपया। ये होती है मेरे भाई नस्ली चीज़ें। और ये बंदे होते हैं सेल करने वाले, जो कम से कम नफ़र रख के ना फिर आगे सेल कर देते हैं और अपनी मेहनत मजदूरी उसमें से निकाल लेते हैं। तो मेरे भाई ऐसे बंदों से आप ज़रूर ख़रीदारी करें, इंशाल्लाह रेट भी आपको सही मिल गए और चीज़ें भी आपको अच्छी मिल रही हैं। लेकिन भाई ने बता दिया लाइव आके देखेंगे तो ख़रीदारी करेंगे, कार्गो वगैरह वाला कोई ऐसा सिस्टम नहीं है। ये थी मेरे भाई की बातें इंशाल्लाह। और ये भी बच्चे आप देख लें, ठीक है ना। ये 5 बच्चे इस भाई के पास खड़े हुए हैं, 0 साइज़ वाले। भाईजान क्या रेट मांग रहे हो सब के? 32 हज़ार। फाइनल कितने में छोड़ोगे? 30 हज़ार के हिसाब से मेरे भाई 5 बच्चे 0 साइज़ वाले आपको मिलेंगे। ये आप देख लें, मज़ीद कमी पीछे हो जाएगी? कितने तक हो जाएंगे? 28-28 तक हो जाएंगे। 28-28 तक मेरे भाई ये भाई आपको 5 बच्चे दे देगा। ये आप चेक कर लें। और 4 बच्चे ये भाई खड़ा हुआ है, इसके पास खड़े हुए हैं चारों बच्चे। ये भी आप देख लें और ये बच्चा भी आप चेक कर लें और उसके साथ ये बच्चा भी आप देख लें, ये भी देख लें। भाईजान चारों के क्या रेट मांग रहे हो? फाइनल कितने दे सो? फाइनल 60 हज़ार के हिसाब से मेरे भाई ये है बच्चे आप देखें। और जो आपको 55 हज़ार के हिसाब से बच्चे मिल रहे हैं वो भी आप देख लें। और इनमें आप खुद फ़र्क तलाश करें, ठीक है ना। ये बंदे कम नफ़ा रखने वाले हैं और ये जो है ना मंडी में बस लोगों को दिखाने के लिए आते हैं, इसी वजह से ज़्यादा रेट मांगते हैं। ये आप देख लें, ठीक है ना। इसके साथ ये बच्चे भी खड़े हुए हैं, ये तकरीबन 10 से 15-20 दाने खड़े हुए हैं। भजन क्या रेट मांग रहे हो सब के? कितने दाने आपके पास? 9 दाने। फाइनल कितने में दोगे? 40। फाइनल 40 हज़ार के हिसाब से मेरे भाई 9 दाने आपको मिलेंगे मुंद्रे छतरे। ये आप चेक कर लें, ठीक है ना। तो ये थी मेरे भाई आज कोलकम्बर मुंद्रा मंडी की न्यू अपडेट। इस मंडी में आपको मुंद्रे मैंने चेक करवा दी है, व्यापारियों से भी मिलवा दी है, चंद व्यापारियों के मैंने नंबर भी लगा दिए। मैं बास औकात नंबर लगाता नहीं हूँ, ठीक है ना, क्योंकि फ्रॉड हो जाता है मेरे भाई। तो काफ़ी सार के बाद दोस्तों ने काफ़ी कमेंट किए कि आप नंबर नहीं लगाते, उस वजह से नंबर लगाने पड़े। तो बाकी आप किसी तरह की भी ख़रीदारी करते हैं व्यापारियों से या लेन देन करते हैं तो उसमें अगर आपका कोई नुकसान हो जाता है, कोई व्यापारी आपके पैसे रख लेता है और जानवर नहीं भेजता, तो उसमें मलिक वकास गोट फार्म की तरफ से कोई जिम्मेवारी नहीं होगी। लेन देन आप अपनी मर्ज़ी से करें। बेहतर ये है कि आप लाइव आके देखें, जानवर पसंद करें, चेक करें। मुंद्रे चाहिए, बकरे चाहिए, मुंद्री भेड़ें चाहिए या बच्चों वाली बकरियां चाहिए, फार्मिंग के लिए छोटी बकरियां, बड़े बकरे चाहिए मेरे भाई, तो आप खुद आके लाइव देखें, उसके बाद सेल परचेज़ करें।